सबसे पहले ले लीजिए उबले हुए आलू और उन्हें छोटे क्यूब्स में काट लीजिए। अब इसमें डालिए बॉइल्ड चना, प्रोटीन से भरपूर और बिल्कुल सॉफ्ट। फिर ऐड कीजिए फ्रेश खीरा और टमाटर, जो देंगे इस चाट को एक रिफ्रेशिंग क्रंच। अब बारी है टेस्ट को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने की। डालिए खट्टी मीठी चटनी, साथ ही थोड़ा सा तीखा मसाला, नमक और चाट मसाला अपनी टेस्ट के हिसाब से। अब सबको अच्छे से मिक्स कर दीजिए ताकि हर बाइट में आए परफेक्ट फ्लेवर का बैलेंस। और बस आपकी टेस्टी, हेल्दी और चटपटी चना चाट रेडी है। घर पर